ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਦਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸਵਾਗਤ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਪਿਆਰ ਅਤੇ ਸਤਿਕਾਰ ਨਾਲ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਇਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਤਹਿਤ ਆਪਾਂ ਇਸ ਮਿਸ਼ਨ ਦੇ ਤਹਿਤ ਇੱਕ ਹੌਸਲਿਆਂ ਦੀਆਂ ਕਹਾਣੀਆਂ ਤੁਹਾਡੇ ਰੂਬਰੂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਅੱਜ ਮੇਰੇ ਮਹਿਮਾਨ ਨੇ ਇਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰਗਿਆ ਜੀ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਸਪੋਰਟਸਮੈਨ ਵਜੋਂ ਵੀ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ, ਇੱਕ ਯੋਗਾ ਕਲਾਸਾਂ ਵੀ ਲੈਂਦੇ ਨੇ, ਅਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਹਿਊਮਨ ਰਾਈਟਸ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਵੀ ਲੜਾਈ ਲੜੀ ਹੈ। ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਨੂੰ ਸਪਾਈਨਲ ਇੰਜਰੀ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਬੈੱਡ 'ਤੇ ਬੈਠਣ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ, ਖੁਦ ਵੀ ਟਿਕ ਕੇ ਨਹੀਂ ਬੈਠੇ, ਅਤੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਨੂੰ ਉਸ ਚੋਟ ਨੂੰ ਹਰਾਉਣ ਦੇ ਲਈ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਚੌਕੂਟਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਪਰਪੱਕ ਕੀਤਾ, ਦ੍ਰਿੜ ਕੀਤਾ, ਅਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਉਹ ਸੱਟ ਨੂੰ ਹਰਾਇਆ, ਉਸ ਸਮੇਂ ਨੂੰ ਹਰਾ ਕੇ ਇੱਕ ਚੈਲੇਂਜ ਦੇ ਰੂਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਨੇ। ਅਤੇ ਅੱਜ ਆਪਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਜ਼ੁਬਾਨੀ ਸੁਣਾਂਗੇ ਉਸ ਸੱਟ ਦਾ ਐਪੀਸੋਡ, ਉਸ ਸੱਟ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਦੁੱਖ ਪਲ ਸੀਗੀ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉੱਭਰੇ ਕਿਵੇਂ। ਇੱਕ ਅੱਲੜ ਉਮਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੱਟ ਲੱਗਣੀ, ਜਦੋਂ ਸੁਪਨਿਆਂ ਦਾ ਪੁੰਗਰਨਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੁੰਦਾ, ਉਸ ਪੁੰਗਰ ਵਾਲੇ ਟਾਈਮ 'ਤੇ ਜਦੋਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸੱਟ ਲੱਗੀ, ਫਿਰ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਉੱਭਰੇ। ਅਤੇ ਅੱਜ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲ ਮੈਡਲਾਂ ਦੀ ਗਿਣਤੀ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਕਿੰਨੇ ਮੈਡਲ ਨੇ ਇਹ ਦੱਸਣਗੇ, ਕਿ ਅੱਛੇ ਅੱਛੇ ਥਾਵਾਂ 'ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਜਿਹੜੀ ਸਟੱਡੀ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਇਹ ਸਾਰੇ ਹੌਸਲੇ ਦੀ ਕਹਾਣੀ ਪ੍ਰਗਿਆ ਜੀ ਤੋਂ ਸੁਣਦੇ ਹਾਂ। ਨਮਸਕਾਰ, ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਪ੍ਰਗਿਆ ਗਿੱਲਿਆਲ ਹੈ ਔਰ ਮੇਰੀ ਚੋਟ ਲੱਗੀ ਸੀ 2005 ਮੇਂ। ਉਸਸੇ ਪਹਿਲੇ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹਾਈ ਕਰਤੀ ਸੀ, ਸਟੂਡੈਂਟ ਸੀ ਕਾਲਜ ਮੇਂ ਫਾਈਨਲ ਈਅਰ ਕੀ, ਔਰ ਮੇਰਾ ਆਪਣਾ ਯੋਗਾ ਕਾ ਸਟੂਡੀਓ ਥਾ, ਮੈਨੇ ਯੋਗਾ ਕੀ ਪੜ੍ਹਾਈ ਕਰੀ ਥੀ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀ, ਤੋ ਮੈਂ ਯੋਗਾ ਇੰਸਟ੍ਰਕਟਰ ਥੀ, ਮੇਰਾ ਆਪਣਾ ਯੋਗਾ ਕਾ ਸਟੂਡੀਓ ਥਾ ਦਿੱਲੀ ਮੇਂ। ਔਰ ਮੈਂ ਇੱਕ ਦਿਨ ਸੁਬਹਾ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਯੋਗਾ ਕੀ ਕਲਾਸ ਕੇ ਲਈ ਸੁਬਹਾ ਜਾ ਰਹੀ ਥੀ, ਅਚਾਨਕ ਸੇ ਸੁਬਹਾ ਇੱਕ ਲੜਕਾ ਮੇਰੇ ਕਾਰ ਕੇ ਸਾਹਮਣੇ, ਮੇਰੀ ਸਕੂਟੀ ਕੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆਇਆ, ਮੈਂ ਹੋਂਡਾ ਐਕਟਿਵਾ ਚਲਾਤੀ ਥੀ, ਔਰ ਉਸ ਵੋ ਲੜਕਾ ਕਾਰ ਚਲਾਨਾ ਸਿੱਖ ਰਹਾ ਥਾ, ਬਹੁਤ ਹੀ ਛੋਟੀ ਉਮਰ ਕਾ ਥਾ, 15-16 ਸਾਲ ਕਾ, ਆਪਣੇ ਪਿਤਾ ਜੀ ਸੇ ਕਾਰ ਚਲਾਨਾ ਸਿੱਖ ਰਹਾ ਥਾ, ਤੋ ਉਸਕੀ ਕਾਰ ਨੇ ਮੇਰੀ ਸਕੂਟੀ ਕੋ ਹਿੱਟ ਕਰ ਦਿਆ, ਤੋ ਕਿਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸੇ ਸਕੂਟੀ ਸੰਭਾਲਤੇ ਹੋਏ ਮੈਂ ਪੂਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸੇ ਸੰਭਾਲ ਨਹੀਂ ਪਾਈ, ਸਕੂਟੀ ਮੇਰੇ ਉੱਪਰ ਗਿਰ ਗਈ, ਮੈਂ ਗਿਰ ਗਈ, ਮੇਰੇ ਉੱਪਰ ਮੇਰੇ ਪੈਰੋਂ ਪੇ ਸਕੂਟੀ ਗਿਰ ਗਈ, ਤੋ ਵੋ ਲੜਕਾ ਘਬਰਾਹਟ ਮੇਂ ਬ੍ਰੇਕ ਲਗਾਨੇ ਕੀ ਬਜਾਏ ਉਸਨੇ ਐਕਸੀਲੇਟਰ ਪੇ ਪੈਰ ਰੱਖ ਦਿਆ, ਔਰ ਉਸਕੀ ਕਾਰ ਮੇਰੀ ਕਮਰ ਕੇ ਉੱਪਰ ਸੇ ਚਲੀ ਗਈ, ਔਰ ਥੈਂਕਫੁਲੀ ਮੈਨੇ ਹੈਲਮੇਟ ਪਹਿਨਾ ਹੁਆ ਥਾ, ਲੇਕਿਨ ਉਸਕੀ ਕਾਰ ਕਾ ਟਾਇਰ ਆਗੇ ਵਾਲਾ ਜੈਸੇ ਹੀ ਮੇਰੀ ਕਮਰ ਕੇ ਉੱਪਰ ਸੇ ਗਿਆ, ਮੇਰਾ ਹੈਲਮੇਟ ਉਸਕੀ ਕਾਰ ਕੇ ਨੀਚੇ ਫਸ ਗਿਆ, ਤੋ ਮੈਂ ਕਾਫੀ ਡਰੈਗ ਕਰਤੇ ਵੀ 100 ਯਾਰਡਸ ਤੱਕ ਲਗਭਗ ਆਗੇ ਗਈ, ਮੇਰੇ ਪੈਰੋਂ ਪੇ ਮੇਰੀ ਸਕੂਟੀ ਥੀ, ਤੋ ਮੇਰੀ ਬਾਡੀ ਦਿਖ ਨਹੀਂ ਰਹੀ ਥੀ, ਤੋ ਵਹਾਂ ਸੇ ਦੋ ਲੜਕੇ ਬਾਈਕ ਪੇ ਜਾ ਰਹੇ ਥੇ, ਉਨ੍ਹੋਂਨੇ ਉਸ ਕਾਰ ਕੋ ਰੋਕਾ ਔਰ ਬੋਲਾ ਕਿ ਸ਼ਾਇਦ ਆਪਕੀ ਕਾਰ ਕੇ ਨੀਚੇ ਕੋਈ ਸਕੂਟੀ ਫਸ ਗਈ, ਇਸ ਕੋ ਰੋਕੀਏ, ਮੈਂ ਪੂਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸੇ ਕੌਨਸ਼ੀਅਸ ਥੀ, ਮੈਂ ਐਸਾ ਨਹੀਂ ਥਾ ਕਿ ਮੈਂ ਚੱਕਰ ਖਾ ਕੇ ਬੇਹੋਸ਼ ਹੋ ਗਈ ਥੀ, ਮੈਂ ਪੂਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸੇ ਹੋਸ਼ ਮੇਂ ਥੀ, ਔਰ ਮੈਂ ਬਾਰ ਬਾਰ ਨੀਚੇ ਸੇ ਚੀਕ ਰਹੀ ਥੀ ਕਿ ਕਾਰ ਰੋਕੀਏ, ਉਸਕੇ ਬਾਅਦ ਉਨ੍ਹੋਂਨੇ ਕਾਰ ਰੋਕੀ, ਪਹਿਲੇ ਸਕੂਟੀ ਉਠਾਈ ਮੇਰੇ ਪੈਰੋਂ ਮੇਂ ਸੇ, ਫਿਰ ਮੇਰੇ ਕੋ ਨੀਚੇ ਸੇ ਨਿਕਾਲਨੇ ਕੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀ, ਬਟ ਮੇਰਾ ਹੈਲਮੇਟ ਫਸਾ ਹੁਆ ਥਾ, ਤੋ ਮੈਨੇ ਉਨਕੋ ਬਤਾਇਆ ਕਿ ਮੈਂ ਨਿਕਲ ਨਹੀਂ ਪਾਉਂਗੀ, ਸੁਬਹਾ ਕਾ ਟਾਈਮ ਥਾ 5:30 ਕਾ, ਤੋ ਉਨ੍ਹੋਂਨੇ ਕਿਸੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸੇ 7-8 ਲੋਕ ਇਕੱਠੇ ਕੀਏ, ਔਰ ਆਗੇ ਸੇ ਕਾਰ ਕੋ ਉਠਾਇਆ, ਜਬ ਕਾਰ ਆਗੇ ਸੇ ਉਠਾਈ ਤਬ ਇੱਕ ਲੜਕਾ ਨੀਚੇ ਆਇਆ, ਉਸਨੇ ਹੈਲਮੇਟ ਕੋ ਖੋਲਾ ਔਰ ਫਿਰ ਮੁਝੇ ਸਕੂਟ ਨਿਕਾਲ ਕਰ ਹੋਸਪਿਟਲ ਲੇ ਕਰ ਗਏ। ਉਸ ਇੱਕ 10 ਸੈਕਿੰਡ ਕੇ ਐਕਸੀਡੈਂਟ ਨੇ ਮੇਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਕੋ 360 ਡਿਗਰੀ ਬਦਲ ਦਿਆ। ਜਿਸ ਟਾਈਮ ਮੇਰਾ ਐਕਸੀਡੈਂਟ ਹੁਆ ਥਾ, ਉਸ ਟਾਈਮ ਪੇ ਮੈਂ 21 ਸਾਲ ਕੀ ਥੀ, ਔਰ ਜਬ ਮੇਰਾ ਐਕਸੀਡੈਂਟ ਹੁਆ ਥਾ ਤਬ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਗ੍ਰੈਜੂਏਸ਼ਨ ਕੇ ਫਾਈਨਲ ਈਅਰ ਕੇ ਇਗਜ਼ਾਮਸ ਮੁਝੇ ਦੇਣੇ ਥੇ, ਤੋ ਮੈਂ ਵੇਟ ਕਰੀ ਥੀ, ਮੇਰੀ ਇੱਕ ਜੋਬ ਲਗੀ ਥੀ ਸਿੰਗਾਪੁਰ ਮੇਂ, ਜੋ ਮੁਝੇ 2 ਮਹੀਨੇ ਬਾਅਦ ਜੁਆਇਨ ਕਰਨੀ ਥੀ, ਮੈਂ ਵੇਟ ਕਰ ਰਹੀ ਥੀ ਕਿ ਮੇਰਾ ਇਗਜ਼ਾਮ ਹੋ ਜਾਏ ਔਰ ਉਸਕੇ ਬਾਅਦ ਮੈਂ ਉਹ ਜੋਬ ਜੁਆਇਨ ਕਰ ਲੂੰ ਔਰ ਫਿਰ ਰਿਜ਼ਲਟ ਆਤਾ ਰਹੇਗਾ, ਲੇਕਿਨ ਜਬ ਮੇਰਾ ਐਕਸੀਡੈਂਟ ਹੁਆ ਔਰ ਮੁਝੇ ਹੋਸਪਿਟਲ ਲੈ ਕਰ ਗਏ, ਤੋ ਮੁਝੇ ਇਹ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਥਾ ਕਿ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸੇ ਬਦਲ ਜਾਏਗੀ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸੇ ਪਲਟ ਜਾਏਗੀ। ਮੇਰੀ 2 ਸਰਜਰੀਜ਼ ਹੋਈ, ਮੇਰੀ ਬਾਡੀ ਮੇਂ 186 ਸਟਿਚਿਜ਼ ਆਏ, ਔਰ ਜਬ ਇੱਕ ਸਰਜਰੀ ਮੇਰੀ 14 ਘੰਟੇ ਕੇ ਕਰੀਬ ਚਲੀ, ਲੇਕਿਨ ਜਬ ਮੁਝੇ ਹੋਸ਼ ਆਇਆ ਤਬ ਮੁਝੇ ਪਤਾ ਚਲਾ ਕਿ ਮੈਂ ਅਬ ਕਭੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਮੇਂ ਚਲ ਨਹੀਂ ਸਕਤੀ, ਆਪਣੇ ਪੈਰੋਂ ਪੇ ਵੀ ਖੜੀ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਤੀ, ਤੋ ਮੇਰੇ ਲਈ ਵੋ ਜੋ ਮੇਰਾ ਸਪਨਾ ਥਾ ਕਿ ਮੈਂ ਸਿੰਗਾਪੁਰ ਜਾਊਂਗੀ, ਮੈਂ ਵਰਲਡ ਕੀ ਬੈਸਟ ਯੋਗਾ ਇੰਸਟ੍ਰਕਟਰ ਬਣ ਸਕਤੀ ਹੂੰ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੁਝੇ ਵਹੀਂ ਸੇ ਜੋਬ ਆਫਰ ਆਇਆ ਥਾ ਔਰ ਮੁਝੇ ਵਹਾਂ ਜਾ ਕੇ ਸੈਟਲ ਹੋਣਾ ਥਾ, ਯੇ ਮੇਰਾ ਡ੍ਰੀਮ ਥਾ ਔਰ ਵੋ ਡ੍ਰੀਮ ਕਿਸੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸੇ ਪੂਰਾ ਵੀ ਹੋਣੇ ਵਾਲਾ ਥਾ, ਲੇਕਿਨ ਵ੍ਹੀਲਚੇਅਰ ਪੇ ਆਨੇ ਕੇ ਬਾਅਦ ਵੋ ਸਾਰੀ ਚੀਜ਼ੇ ਜ਼ੀਰੋ ਪੇ ਆ ਗਈ, ਮੇਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਜ਼ੀਰੋ ਪੇ ਆ ਗਈ, ਮੇਰੀ ਸਾਰੀ ਪੜ੍ਹਾਈ ਜ਼ੀਰੋ ਪੇ ਆ ਗਈ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਨੇ ਉਸਸੇ ਪਹਿਲੇ ਜੋ ਵੀ ਪੜ੍ਹਾਈ ਕਰੀ ਥੀ ਵੋ ਸਭ ਯੋਗਾ ਮੇਂ ਕੀ ਥੀ, ਤੋ ਉਸਕੇ ਬਾਅਦ ਮੁਝੇ ਸਮਝ ਮੇਂ ਨਹੀਂ ਆ ਰਹਾ ਥਾ ਕਿ ਮੁਝੇ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਮੇਂ ਆਗੇ ਕਿਆ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਯੋਗਾ ਕਾ ਜੋ ਕਾਮ ਹੋਤਾ ਹੈ ਵੋ ਪੂਰੀ ਬਾਡੀ ਕੇ ਸਾਥ ਹੋਤਾ ਹੈ, ਔਰ ਮੇਰੀ ਆਧੀ ਬਾਡੀ ਪੈਰਾਲਾਈਜ਼ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਥੀ, ਮੇਰੇ ਨਾਭੀ ਸੇ ਨੀਚੇ ਮੁਝੇ ਕੋਈ ਸੈਂਸੇਸ਼ਨਸ ਵੀ ਨਹੀਂ ਥੀ ਔਰ ਮੇਰੇ ਕੋਈ ਪਾਵਰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਥੀ। ਮੇਰੀ ਐਕਸੀਡੈਂਟ ਕੇ ਬਾਅਦ ਮੇਰੀ ਸਾਰੀ ਜੋ ਵੀ ਯੋਗਾ ਕੀ ਪੜ੍ਹਾਈ ਥੀ ਵੋ ਉਸ ਟਾਈਮ ਪੇ ਕਾਮ ਨਹੀਂ ਆ ਸਕਤੀ ਥੀ, ਮੁਝੇ ਐਸਾ ਲਗਾ,
इसीलिए मैंने यूएस जाके एक ह्यूमन राइट्स का कोर्स किया, स्कॉलरशिप कोर्स। जब मैं वहाँ से वापस आई उस ह्यूमन राइट्स के कोर्स के पास, तो मैंने देखा कि क्योंकि हमारी कंट्री एक डेवलपिंग कंट्री है, अभी पूरी तरह से डेवलप्ड नहीं है, तो हमारे यहाँ पे बहुत सारी चीज़ों की ज़रूरत थी, जिसे सबसे इम्पॉर्टेंट थी जो एक्सेसिबिलिटी। हमारे यहाँ पे गवर्नमेंट अपनी तरफ से मदद कर रही थी एक्सेसिबिलिटी लाने की, लेकिन क्योंकि पब्लिक उस चीज़ के लिए अवेयर नहीं थी तो वो नहीं था। जैसे मैंने दिल्ली मेट्रो का ऑडिट किया था कि मेट्रो तो पूरी तरह से एक्सेसिबल है, मेट्रो स्टेशन एक्सेसिबल हैं, लेकिन जब आप मेट्रो स्टेशन में पहुंचते हैं तो वहां जाने के लिए जो लिफ्ट आपको इस्तेमाल करनी पड़ती है वो लिफ्ट एक्सेसिबल नहीं है। तो मैंने उस चीज़ के लिए फ़ाइट करी अपने, सबसे पहले मैंने दिल्ली शहर से शुरू किया कि मैंने उस शहर को पूरी तरह से एक्सेसिबल बनाया। उस टाइम पे ग्रीन लाइन और रेड लाइन बसेस दिल्ली में लॉन्च की गई थी, मैंने उनका ऑडिट किया कि क्या वो एक्सेसिबल है। तो लोगों की मेंटालिटी ऐसे थी कि जब मैं ऑडिट करने के लिए गई बाहर सड़कों पे, तो मैं वेट कर रही थी कि बस आए, मुझे बस का प्लेटफॉर्म नीचे करना था। हाइड्रोलिक बसेस हैं ब्लू लाइन और रेड लाइन, वो अपने आप नीचे आएंगी, रैंप खुलेगा, मैं चढ़ूंगी और अंदर जाऊंगी। मगर लोगों की मेंटालिटी इस तरह से है डिसेबिलिटी के लिए कि जब बस रुकती थी तो लोग मुझे बोलते थे हमें इतना टाइम वेस्ट नहीं करना कि हम बस को नीचे करें, रैंप नीचे उतारें, फिर आप चढ़ो, इसमें बहुत टाइम लगेगा, हम 5 लोग मिलकर आपको उठा देंगे बस में, आप चलिए। तो मुझे कम से कम 19 बसों को इसी तरह से भेजना पड़ा ये कह के कि मैं अपने आप बस में चढ़ूंगी, और उन्होंने मुझे मना कर दिया कि इसमें टाइम ज़्यादा लगेगा, आपको हेल्प चाहिए तो आइए। 19 बसों के बाद जब मेरा पेशेंस ख़त्म हो गया, तब जब नेक्स्ट बस आई 20th बस, तो मुझे उन्हें बताना पड़ा कि हम ऑडिट कर रहे हैं इसीलिए आप नीचे करिए। तो कहीं ना कहीं सरकार थोड़ा थोड़ा हेल्प कर रही थी अपनी तरफ से, लेकिन लोगों का वो मेंटालिटी नहीं था कि वो समझ पाते कि एक्सेसिबिलिटी क्या है। मुझे ऐसा लगा कि बहुत बार ऐसा होता है कि जो डिसेबिलिटी के लोग हैं वो अपने राइट्स के लिए बहुत लड़ते हैं कि हमारे को सरकार ये नहीं देती है, हमें सरकार वो नहीं देती है, बट कहीं ना कहीं डिसेबल्ड लोगों को घर से बाहर निकलना चाहिए, अपने राइट्स से लड़ने से पहले जो चीज़ें अवेलेबल है उन्हें इस्तेमाल करना सीखना चाहिए। तो उन चीज़ों में मुझे काफ़ी हेल्प मिली। 2009 में मुझे किसी ने बताया कि डिसेबिलिटी में स्पोर्ट्स भी काफ़ी सारी चीज़ें हैं जिनसे ज़िंदगी आगे बढ़ाई जा सकती है और आसान की जा सकती है। तो मेरे एक रोल मॉडल रहे हैं शुरू से, अरुण सोंदी जी, वो इंडियन हैं मगर वो स्वीडन में रहते थे, तो उन्होंने बहुत सारे स्पोर्ट्स किए हैं। वो इंडिया आए और उन्होंने जब मुझे देखा कि मैं पूरी तरह से रिहैब हो चुकी हूँ, मैं अपने आप व्हीलचेयर से कार में शिफ्ट होकर कार भी चला लेती हूँ, मैं अपने आप व्हीलचेयर से सोफे पे बैठ जाती हूँ, मैं व्हीलचेयर से बहुत सारी चीज़ें कर सकती हूँ, तो उन्होंने मुझे एडवाइस किया कि क्यों ना तुम डिसेबिलिटी स्पोर्ट्स में जाओ। तो मुझे, मैंने ये फर्स्ट टाइम सुना था, उसके बाद मैंने टेबल टेनिस से अपने स्पोर्ट्स की शुरुआत करी। 2008 से मैंने थोड़ा थोड़ा खेलना शुरू किया, दिल्ली स्टेट और नेशनल तक मेरे मेडल आए। 2009 में मुझे इंटरनेशनल के लिए सेलेक्ट किया गया। 2009 में मैंने फर्स्ट टाइम आईवास गेम्स खेले, वर्ल्ड इंडियन इंटरनेशनल व्हीलचेयर एंड एम्पुटी स्पोर्ट्स, उसमें मेरा सिल्वर मेडल था टेबल टेनिस में। इस तरह से थोड़ी थोड़ी जर्नी मेरी स्पोर्ट्स की स्टार्ट हुई। उसके बाद जब मुझे लगा, हमारे इंडिया में उस टाइम पे 2010 में कॉमनवेल्थ गेम्स हुए थे, मेरा उसमें सिलेक्शन हुआ, मैंने कॉमनवेल्थ गेम्स में पार्टिसिपेट किया था। जब ये सब सफ़र आया 2 साल का, तो मुझे ऐसा रियलाइज़ हुआ कि हमारी कंट्री में स्पोर्ट्स को इतनी वैल्यू नहीं दी जाती, या डिसेबिलिटी स्पोर्ट्स को इतना ज़्यादा अहमियत नहीं दी जाती, लेकिन जब बाहर जाते हैं, जब हम बाहर के खिलाड़ियों को देखते हैं, तो वो बहुत बहुत शान है उनके लिए स्पोर्ट्स करना, उनका कॉन्फिडेंस इतना ज़्यादा अच्छा है स्पोर्ट्स खेल के, उनका फिटनेस लेवल बहुत अच्छा है स्पोर्ट्स खेल के। तो मैंने वहाँ से डिसाइड किया कि मुझे अब लाइफ में स्पोर्ट्स खेलना है और कुछ ना कुछ अपनी कंट्री के लिए ऐसा करके दिखाना है कि हमारी कंट्री का मैं किसी भी तरह से नाम रोशन कर सकूँ। फिर 2010 तक मैंने टेबल टेनिस खेला, उसके बाद मैंने गेम स्विच कर दिया एथलेटिक्स की तरफ। फिर मैंने जो गेम लिए वो थे शॉटपट, डिस्कस और जैवलिन थ्रो। ये तीनों गेम ऐसे थे जो पावर गेम थे, जो जिनके लिए बहुत ज़्यादा ताकत और हिम्मत की ज़रूरत थी। शायद ये मेरे लिए बहुत बड़ा चैलेंज था लाइफ का, क्योंकि मैं योगा इंस्ट्रक्टर थी और योगा में काम एकदम शांत रहने का, और एथलेटिक्स एकदम एग्रेसिव गेम है, एकदम जोश का गेम है। तो कहीं ना कहीं ये चीज़ें, ये चैलेंज मेरे लिए था जो मैंने एक्सेप्ट किया। इस चैलेंज को एक्सेप्ट करने के बाद मैंने ट्रेनिंग करी। मैं सुबह 4 बजे उठ जाती थी, बहुत ज़्यादा इनिशियली मुश्किल हुई कि मन मार के सुबह 4 बजे उठना, फिर घर से अकेले निकलना, सब सो रहे हैं, आप गाड़ी में शिफ्ट हो रहे हो, व्हीलचेयर अपने आप से रख रहे हो,
उसके बाद आगे बढ़ना, स्टेडियम की तरफ जाना, वहाँ पे कोच से ट्रेनिंग लेना, फिर वापस घर आना, नहाना धोना, फिर ऑफिस जाना। तो कहीं ना कहीं ये बहुत ज़्यादा हेक्टिक शेड्यूल रहा है मेरे लिए, पर धीरे धीरे मेरी बॉडी को उस चीज़ की आदत पड़ गई। मैं इन चीज़ों को इन्जॉय करने लगी, और क्योंकि मैं चीज़ें इन्जॉय कर रही थी और मुझे आदत पड़ रही थी, तो कहीं ना कहीं मेरे को उसका फ्रूट मिला, मुझे उससे अच्छे रिजल्ट मिले। तो आज मेरे पास नेशनल के 18 मेडल हैं, स्टेट के 36 मेडल हैं, और इंटरनेशनली 9 मेडल्स हैं। तो मुझे बहुत खुशी है कि मैं अपनी कंट्री के लिए इतना सब कुछ कर पा रही हूँ। स्पाइनल कॉर्ड इंजरी ज़्यादातर जो होती है वो 14 साल से लेके 27-28 ईयर्स के लोगों, एज ग्रुप के लोगों के बीच में होती है, क्योंकि इस टाइम पे कह सकते हैं कि लड़कों का खून गर्म होता है, जोश ज़्यादा होता है, वो बाइक बहुत तेज़ चलाते हैं, कार बहुत तेज़ चलाते हैं, कहीं ना कहीं वो गुस्से में रहते हैं कि किसी को मारना पीटना है तो हॉकी ले आएंगे, सीधा मारपीट कर देंगे। स्पाइनल कॉर्ड इंजरी के जो सबसे ज़्यादा एक्सीडेंटल इश्यूज़ होते हैं वो यही होते हैं कि ज़्यादातर इसी एज ग्रुप के बच्चे होते हैं जिन्हें चोट लगती है, क्योंकि वो बहुत तेज़ कार चलाते हैं, ड्रिंक करते हैं कार चलाते हुए, उनको लगता है ड्रिंक एंड ड्राइव एक पैशन है, एक जोश है, हमें करके दिखाना है। बट और प्लस लोग हाइट से गिर जाते हैं, कि मस्ती में बच्चे पेड़ पे चढ़ रहे हैं, एक दूसरे को पकड़ रहे हैं, वहाँ से गिर गए, स्पाइनल कॉर्ड इंजरी हो गई। पूल में बहुत सारी एक्सीडेंट इंजरीज होती है कि आपकी हाइट लंबी है, लड़कों की, बॉयज़ की ज़्यादातर होती है, हाइट लंबी होती है, लेकिन 6 फुट हाइट में वो लेस पानी में कूद जाते हैं तो नेक इंजरीज हो जाती है। तो ये मैं कहना चाहती हूँ आजकल के यूथ से और लोगों से कि स्पाइनल कॉर्ड इंजरी एक ऐसी इंजरी है जो कभी वापस ठीक नहीं हो सकती। लोग उम्मीद करते हैं कि वो अपने पैरों पे वापस चले, लेकिन जो भी उनकी ज़िंदगी चली आती है वो सब चीज़ें एक 10 सेकंड के एक्सीडेंट से ख़त्म हो जाती है। ये चीज़ें मैंने एक्सपीरियंस की है कि ये बहुत मुश्किल है कि अपने आप को इस डिसेबिलिटी में एक्सेप्ट करना, क्योंकि दो तरीके की डिसेबिलिटी होती है। एक होती है जो आपको जन्म से मिली है, वो कहीं ना कहीं जैसे जैसे आप बड़े होते जाते हो आप अपने आप को एक्सेप्ट कर लेते हो, लेकिन जो दूसरी डिसेबिलिटी है जैसे स्पाइनल कॉर्ड इंजरी है जो एक्सीडेंटल इंजरी से होती है, ये सारे एक्सीडेंट्स होते हैं कहीं ना कहीं अपनी गलती से या दूसरे की गलती से। आप प्लीज़ अपने आप को सब संभाल कर रखिए, आपको झगड़ा नहीं करना है, हॉकी से पिटाई नहीं करनी है, आपस में एक दूसरे से मारपीट नहीं करनी है, पूल में गलत तरीके से डाइव नहीं लगानी है। ये सारे रीजंस होते हैं जो मेजरली स्पाइनल कॉर्ड इंजरी के लिए होते हैं। अगर आप इनसे अपने आप को बचा सकते हैं या अपने साथियों को बचा सकते हैं तो ये बहुत अच्छा है। एक छोटा सा मैं शेयर कहना चाहूँगी जो मैं अपनी ज़िंदगी में बहुत बार, जब भी मैं लो फील करती हूँ या जब भी मुझे ऐसा लगता है कि ज़िंदगी बहुत टफ़ है, मैं अपने लिए इस्तेमाल करती हूँ उस शेर को, तो मुझे बहुत हिम्मत मिलती है, जिसे लोग कहते हैं ज़िंदगी ये तो हादसों का मुकाम है, ये मेरा ही कमाल था जो दरमियाँ से गुज़र गया, कभी महरमाओ हुजूम से तो कभी कहकशा से गुज़र गया, मेरी सादगी देख ऐ मेरे खुदा तूने रोका जहाँ जहाँ मैं वहाँ वहाँ से गुज़र गया। मैं ये कहना चाहती हूँ कि ज़िंदगी बहुत अच्छी है, बहुत बहुत खुशनुमा हो सकती है, अगर आप इस चोट को अपना लें, अगर आप इसे एक्सेप्ट कर लें, अगर आप अपनी ज़िंदगी को आगे बढ़ाने के लिए काफ़ी कुछ सीखना चाहें तो ये ज़िंदगी बहुत अच्छी है। मुश्किलें आती हैं, आपका आधा दिमाग इस चोट में सारा दिन इससे उससे समझने में लग जाता है, कितना पानी पीना है, क्या ब्लैडर मैनेजमेंट है, क्या बावल मैनेजमेंट है, सेक्सुअलिटी है, बहुत सारे इश्यूज़ होते हैं जो आपको सारा दिन समझने पड़ते हैं, याद रखने पड़ते हैं। लेकिन एक बार आप अपनी चोट को एक्सेप्ट कर लें, आप अपनी ज़िंदगी से और अपने आप से प्यार करना सीख लें, आपकी सारी ज़िंदगी आपसे प्यार करेगी। जिस तरह से मैं ये मानती हूँ कि आज मैं अगर इतने बड़े शीशे में अपने आप को देखूँ तो मुझे बहुत इज्जत मिलती है अपनी आँखों में देख के, कि मैंने अपनी ज़िंदगी का एक एक पल जिया है और मैं बहुत खुश हूँ। इसी तरह से जिस तरह से मैं अपने आप को शीशे में देखूँगी ऐसे ही मुझे सारी दुनिया देखेगी। तो अपने आप के लिए इज्जत रखिए, अपने आप के लिए प्राउड रखिए और सारी दुनिया को मौका दीजिए कि वो आप पे प्राउड हो। मैं सरदारी टीवी का धन्यवाद करना चाहती हूँ कि उन्होंने मेरी कहानी को समझा और उसे इस काबिल समझा कि वो आप सब तक मेरी कहानी को मेरी ज़ुबानी पहुँचा रहे हैं। मैं दिल्ली में जॉब करती हूँ, दिल्ली में एक सेंटर है इंडियन स्पाइनल इंजरी सेंटर, मैं वहाँ पर योगा थेरेपिस्ट और पीयर काउंसलर हूँ। मैं कहीं ना कहीं मैं किसी को मोटिवेट नहीं करती, मैं अपनी कहानी सबसे शेयर करती हूँ, मैं सबसे अपनी बातें शेयर करती हूँ, कहीं ना कहीं मैं उनसे अपनी बातें शेयर करके उन्हें अपनी तरफ खींच लेती हूँ ताकि उनकी ज़िंदगी मेरी तरह आसान बन जाए। थैंक यू सो मच।